भाई साहब, अगर इंजन हेड का बोल्ट टूट जाए तो उसे निकालने में अच्छे अच्छे डेंटरों के पसीने छूट जाते हैं। लोग सोचते हैं कि अब तो नया हेड डलवाना पड़ेगा या फिर लेथ मशीन पर ले जाना पड़ेगा, पर हमने कोशिश की। फिर हमने उठाई अपनी इलेक्ट्रिक वेल्डिंग मशीन और टूटी हुई जगह पर वेल्ड करना शुरू कर दिया और इस वेल्डिंग पे ऑयलिंग की ताकि बोल्ट प्रॉपर तरीके से खुल सके। भाई पहला प्रयास तो असफल रहा। फिर हमने फिर से कोशिश की और प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से सॉलिड वेल्डिंग की। भाई पहले मुझे भी लग रहा था कि बोल्ट नहीं निकलेगा, क्योंकि बोल्ट बहुत अंदर फंसा हुआ था। मैंने धीरे धीरे इसको वेल्डिंग करके ऊपर लाया, फिर उसे ध्यानपूर्वक वेल्डिंग करके बाहर निकाला।